इसीलिए स्विमिंग पूल में ज्यादा देर तक रहने के बाद आंखें लाल हो जाती हैं। क्योंकि देखो होता क्या है कि स्विमिंग पूल में क्लोरीन नाम का केमिकल मिला जाता है, पर आंखें इसकी वजह से लाल नहीं होती। अभी बताता हूँ किसकी वजह से लाल होती है। सालों स्विमिंग पूल जाना बंद कर दोगे। ये क्लोरीन नाम का केमिकल इसलिए मिलाते हैं क्योंकि ये सारे खराब बैक्टीरिया और वायरस को खा जाता है और पानी को साफ रखता है, जिससे हमें इन्फेक्शन नहीं होता। पर कुछ महापुरुष क्या करते हैं, ये स्विमिंग पूल में मूत्र विसर्जन कर देते हैं। अब इन्होंने तो सुसु कर दिया, अब इनका सुसु उस क्लोरीन से मिलकर क्लोरामाइन बना देगा, जो हमारी आंखों में हल्का सा इन्फेक्शन करके लाल बना देता है।